न्यूज 7 रो महाप्रभाव स्टिंग ऑपरेशन सिरफ स्लो पॉइजन को नहीं एक्शन पश्चिम ओडिशा रे बेआईन कप सिरप कारबार मामलार प्रसारण पर तत्पर होईछि प्रशासन पदक्षेप नेबा पई ड्रग्स कंट्रोल बोर्ड को निर्देश दिया जायथिबा कहिसंती स्वास्थ्य सचिव निकुंज बिहारी धळ विशेषकर ओडिशा छत्तीसगढ़ सीमार चलता कारबार नहीं पदक्षेप नेबाकू निर्देश दिया जायछि विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ चेकिंग सहित मॉनिटरिंग करने राज्य स्वास्थ्य विभाग पक्षर निर्देश दिया जायछि न्यूज 7 रो स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन प्रसारण पर एक्शन मोड को आसीथिला पुलिस गतकाली मास्टरमाइंड सानो ओरफ गोविंद नेगी गिरफ होइतबा बेले तार दुई सहयोगी को मध्य गिरफ करा जेतिबा बलांगीर एसपी सूचना दैछन्ती गिरफ माने हेले फारूक खान एवं अजित नंद सेमानकठारु गोटिए इनोभा गाड़ी 4टी मोबाइल नगद 55,200 टंका जबत करा जिछि एमानंक सह पश्चिम ओडिशार आउ किए सब सामिल अछन्ती तार खोलताड़ करुछि पुलिस एमानंकु कोर्ट चालान परे गोविंद को रिमांड रे नै पारे पुलिस एबे सुधा विभिन्न स्थानरु 15 जन को गिरफ करा जिछि ड्रग्स कंट्रोलर को जे जो आमर वेस्टर्न ओडिशा जोड़ा बेसिकली छत्तीसगढ़ बॉर्डर से आमर इनफॉरमेशन थिला ये जो कोडेन कप सिरप एमती सब आसुची तेणु ता कार्य